एक छोटी चिड़िया का बड़ा दिल। एक दिन जंगल में भीषण आग लग गई। सारे जानवर जान बचाकर भाग रहे थे। हाथी, शेर, हिरन सब अपनी जान बचाने में लगे थे। लेकिन तभी सबने देखा, एक छोटी सी चिड़िया अपने चोंच में थोड़ा सा पानी लेकर उड़ती, आग पर डालती और फिर वापस उड़ जाती। हाथी ने हंसते हुए कहा, अरे पगली, तेरे इस 2 बूंद पानी से आग बुझेगी क्या? चिड़िया ने शांति से कहा, मुझे पता है, आग शायद न बुझे, लेकिन जब इतिहास लिखा जाएगा तब मेरा नाम उन लोगों में होगा जिन्होंने आग बुझाने की कोशिश की थी। उसकी ये बात सुनकर पूरे जंगल में सन्नाटा छा गया। धीरे धीरे बाकी जानवर भी मदद के लिए आगे आए और सबने मिलकर आग पर काबू पा लिया।